हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? हाउ आर यू? ऑल आर फाइन। ओके। सभी लोग अच्छे से रहो, सभी लोग बढ़िया से रहो। मैंने कल आपको प्लांट्स चैप्टर पढ़ाया था। सबने पढ़ा? पढ़ा कि नहीं पढ़ा? मैं इसीलिए पढ़ा रही हूँ कि आप लोग घर पे बैठ के रिवीजन करिए और पढ़िए। आज मैं आपके लिए नेक्स्ट चैप्टर लेके आई हूँ, उसको पढ़ाऊँगी। नेक्स्ट चैप्टर आपका होगा एनिमल्स। एनिमल्स मीन्स होता है जानवर। जानवर, आप लोगों को पता होगा कि जानवर कैसे होते हैं, कौन कौन से होते हैं, है ना? जानवर होते हैं, कैट है, डॉग है, हॉर्स है, काऊ है, फिश है, बहुत सारे एनिमल्स होते हैं। ठीक है ना? तो फर्स्ट ऑफ ऑल, डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स लिव इन डिफरेंट प्लेस। यानी कि डिफरेंट टाइप के एनिमल्स, अलग अलग तरह के एनिमल्स होते हैं, वो अलग अलग जगह पे रहते हैं। फर्स्ट, टेरेस्ट्रियल एनिमल। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स दैट लिव ऑन लैंड आर कॉल्ड टेरेस्ट्रियल एनिमल। टेरेस्ट्रियल एनिमल जो होते हैं वो लैंड पे रहते हैं, यानी कि ज़मीन पे रहते हैं। जो जानवर ज़मीन पे रहते हैं, यानी कि ज़मीन पे रहने का मीन्स ज़मीन पे चलने का, रहने का, उनको टेरेस्ट्रियल एनिमल बोलते हैं। फॉर एग्जांपल, योर एलिफेंट। ओके। नेक्स्ट, बोरोइंग एनिमल। बोरोइंग एनिमल्स दैट लिव इन होल। होल मीन्स जो छेद होते हैं। जो एनिमल्स छेद में या अपने से होल करते हैं जमीन में, उनको हम बोरोइंग एनिमल बोलते हैं। बोरोइंग एनिमल में आपका स्नेक आ जाता है। आपने देखा होगा कि स्नेक है, इधर उधर घूमता है, फिर वो होल में चला जाता है, यानी कि वो होल में रहता है। सेकंड आपका एग्जांपल इसमें आप देखिएगा, रैबिट है। रैबिट भी है, वो इधर उधर घूमता है, लेकिन उसके लिए होल वो खोदता है, वो बड़ा होल होता है उसका, जहां पर रैबिट रहते हैं। उनको हम बोरोइंग एनिमल बोलते हैं। थर्ड इज एक्वेटिक एनिमल। एक्वेटिक एनिमल्स दैट लिव इन वाटर आर कॉल्ड एक्वेटिक एनिमल। एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं वो आपके वाटर में, यानी कि पानी में रहते हैं। पानी में जैसे सी हो गया, ओशन हो गया, पॉन्ड हो गया, है ना, रिवर हो गई, ऐसी जगहों पर ये एक्वेटिक एनिमल्स रहते हैं। जो जानवर पानी के अंदर रहते हैं उनको हम एक्वेटिक एनिमल बोलते हैं। ओके। एक्वेटिक एनिमल का एग्जाम्पल क्या होगा? हाँ, मुझे पता है, आपने बता दिया, फिश। एक्वेटिक एनिमल का एग्जाम्पल है फिश। नेक्स्ट है एम्फीबियंस। एम्फीबियंस लिव बोथ लैंड एंड वाटर। जो एम्फीबियंस होते हैं वो आपके जमीन पे और पानी दोनों में ही रहते हैं, आर कॉल्ड एम्फीबियंस। जो आपके जमीन पे और पानी में रहते हैं उनको हम एम्फीबियंस बोलते हैं। अब एम्फीबियंस एनिमल्स के एग्जाम्पल क्या होंगे? फ्रॉग, क्रोकोडाइल। यानी कि आपने देखा होगा जो फ्रॉग होता है, फ्रॉग के जो आगे हैंड होते हैं, उसके आपके लिम्ब देखे होंगे, ये वेब्ड होते हैं। ये यहाँ यहाँ जाली सी बनी होती है उनके, ये यहाँ पर जो उनके जाली सी बनी होती है, वो उनके द्वारा तो पानी में क्या करते हैं? स्विम करते हैं, है ना। और जो लिम्ब होते ये होते हैं, इनके द्वारा लैंड पे वो ऐसे फुदक फुदक के चलते हैं। तो एम्फीबियंस आपका फ्रॉग हो गया। नेक्स्ट,
एनिमल, अर्बोरियल एनिमल्स। अर्बोरियल आपने कम सुने होंगे, अर्बोरियल या जानते तो हैं, बट उनको आपको ये नहीं पता होगा कि इनको अर्बोरियल एनिमल बोलते हैं। अर्बोरियल एनिमल्स दैट लिव ऑन ट्री आर कॉल्ड अर्बोरियल। जो आपके एनिमल्स पेड़ों पे रहते हैं, ट्री पे रहते हैं, उनको अर्बोरियल बोलते हैं। अब बताओ अर्बोरियल कौन होगा? यस, मंकी। अर्बोरियल एनिमल आपका एग्जाम्पल है मंकी, क्योंकि उनके जो हैंड होते हैं ना वो बहुत ही मजबूत होते हैं। वो एक ट्री से दूसरे ट्री पे, दूसरे ट्री से जमीन पे, आपने देखो कहीं इधर एक हाथ से लटक रहे, कभी इधर एक हाथ से लटक रहे, तो इस तरह से वो लटकते रहते हैं। उनके हैंड जो होते हैं ना वो बहुत मजबूत होते हैं, इसलिए उनको हम अर्बोरियल एनिमल बोलते हैं। नेक्स्ट आपका है एरियल एनिमल्स। एरियल एनिमल्स मीन्स एरियल एनिमल्स आर दोज दैट स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम फ्लाइंग इन द एयर। जो एरियल्स एनिमल होते हैं वो मोस्टली क्या करते हैं? फ्लाई, हवा में उड़ते रहते हैं। यानी कि जो एरियल्स एनिमल हैं वो मोस्ट ऑफ टाइम हवा में उड़ते रहते हैं, उनको हम एरियल्स एनिमल बोलते हैं। एग्जाम्पल, यस, बर्ड। बर्ड्स इसका एग्जाम्पल है, क्योंकि आपने देखा होगा कि बर्ड्स ज़्यादातर हवा में उड़ती ही रहती हैं। आज मैंने आपको डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स बताए कि कौन सा एनिमल कहाँ पर रहता है। आज मैंने आपको ये बताया। आप लोग जितना मैं पढ़ा रही हूँ उतना आपको डेली टू डेली आपको पढ़ना है। अगर आप डेली याद करेंगे, वीडियो को देखेंगे और एक बार नहीं समझ में आए तो इसको बार बार देखिएगा कि मैडम क्या बता रही हैं, और लर्न कीजिएगा घर पे बैठकर। उसके बाद में आप एक कॉपी लीजिएगा, एक पेंसिल लीजिएगा, उस कॉपी पेंसिल से आप बार बार उसको लिखिएगा कि टेरेस्ट्रियल एनिमल कौन से होते हैं, बोरोइंग एनिमल कौन से होते हैं, एक्वेटिक एनिमल कौन से होते हैं, एम्फीबियंस कौन से होते हैं, अर्बोरियल कौन से होते हैं, एंड एरियल कौन से होते हैं। सबको विद एग्जाम्पल मैंने बताया है, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। और आपको डेली, मैंने पहले भी बोला है, आपको डेली आपको कुछ ना कुछ हम जरूर पढ़ाएंगे, जिससे कि आपके माइंड में वो चीज़ बनी रहेगी और आप लर्न भी कीजिएगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके।